الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں 92@8 with سعدیہ افضال ناظرین ہم موجود ہیں کراچی کے علاقے لیاری میں لیاری is one of the oldest towns in کراچی سب سے پرانا علاقہ لیاری کو تصور کیا جاتا ہے اس وقت چیل چوک میں ہم موجود ہیں اور لیاری کی اگر بات کریں ہسٹوریکلی تاریخی اعتبار سے تو لیاری کا جو سب سے پہلا نام تھا وہ ڈربو ہوتا تھا اور اس کے بعد اس کو دوبارہ اس کا نام تبدیل کیا گیا اور کولاچی جو گوٹ رکھا گیا اور اب یہ علاقہ جو ہے لیاری کہلایا جاتا ہے لیاری جو کہ گزشتہ تقریباً 50 برسوں سے پیپلز پارٹی کا قلعہ کہلاتا ہے پیپلز پارٹی کا گڑھ کہلاتا ہے یہاں کے لوگوں نے یہاں کی عوام نے ہمیشہ پیپلز پارٹی پر بھروسہ کرتے ہوئے ان کو ووٹ دیا ہے ان کے لوگوں کو جو ہے اقتدار کے ایوانوں میں پہنچایا ہے لیکن جب ہم اس علاقے کی بات کرتے ہیں اس علاقے کے مختلف جو سیکٹرز کہہ لیجئے علاقے کہہ لیجئے وہاں پر جو حالت ہے عوام کی وہ ابھی تک بہتر نہیں ہو پائی ہے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کریں تو یہاں پر بھی آپ کو ٹوٹی پھوٹی روڈز نظر آئیں گی انفراسٹرکچر کی کمی جو ہے وہ یہاں پر بھی نظر آتی ہے ہسپتالوں کی حالت جو ہے وہ بہت خراب ہے اگر ہم بات کریں سکولز کی تو یہاں پر معیاری تعلیمی ادارے جو ہیں بچوں کے لیے وہ بھی نہیں بنائے گئے ہیں لیاری کے عوام نے تو اتنا زیادہ بھروسہ کیا پیپلز پارٹی کے اوپر لیکن پیپلز پارٹی کی حکومت جب جب آئی اس عوام کے لیے کیا کیا آج کے پروگرام میں وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ لیاری کے حوالے سے اگر بات کریں وجہ شہرت تو نہیں بلکہ وجوہات شہرت کہہ لیجئے جس میں سے ایک وجہ جو ہے وہ گینگ وارز بھی رہے ہیں کہ جس طریقے سے یہاں پر ہمیشہ جو گینگ سے ان کا قبضہ رہا ہے اور ایک کے بعد ایک عزیر بلوچ ابھی آپ کے سامنے ہے جس طریقے سے اس کو اریسٹ کیا گیا اور 2008 میں اس نے جس طریقے سے پیپلز امن کمیٹی بنائی تھی اس سے پہلے رحمان ڈکیت جو مارا گیا تھا جو ہے اسی طریقے سے کاروائیاں یہاں پر ہو رہی تھی اور ان کا موقف کیا آتا تھا کہ ہم اپنے عوام کے لیے کر رہے ہیں ہم اپنے حقوق کے لیے کر رہے ہیں لیکن ظاہر ہے وہ تمام چیزیں جو بعد میں ہمارے سامنے آتی بھی رہیں پوری جماعت تو نہیں پوری پیپلز پارٹی تو نہیں لیکن کہیں نہ کہیں کچھ عناصر کی جانب سے پشت پناہی ضرور کی جاتی تھی ضرور کہیں نہ کہیں سے سرپرستی جو ہے وہ حاصل ہوتی تھی یہ تمام چیزیں بھی ہیں اور دوسری وجہ شہرت آپ کو بھی بتاتے چلیں لیاری جو کہ فٹ بال کی وجہ سے بے حد مشہور ہے یعنی اگر آپ اپنے نیشنل ٹیم کی بات کریں تو بہت سارے ٹاپ پلیئرز جو ہیں وہ اسی علاقے سے نکل کر گئے ہیں اور فٹ بال کا کس قدر شوق ہے کس قدر ذوق ہے اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیجئے کہ لیاری میں ویسے تو کرائم ریٹ بہت زیادہ رہتا تھا لیکن جن دنوں میں فیفا ورلڈ کپ سیزن ہوتا تھا ان دنوں کرائم ریٹ جو ہے وہ بہت زیادہ گھٹ جاتا تھا گر جاتا تھا آج یہ تمام چیزیں یہاں لیاری سے آپ کے ساتھ موجود رہیں گے اور آپ تک پہنچاتے رہیں گے ہمارے ساتھ ہی رہیے یہاں پہ جو ہمارے ساتھ عوام اکٹھی ہوئی ہے ان سے بات کرتے ہیں پہلے تو پیپلز پارٹی کا گڑھ رہا ہے یہ علاقہ ہمیشہ لیاری لیکن یہاں کی جو حالت زار ہے اس سے لگتا نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی کام ہوا ہے آپ لوگوں کی جانب سے ہمیشہ پیپلز پارٹی کو ووٹ پڑتا رہا ہے مطمئن ہے کارکردگی سے بالکل مطمئن ہے ہم پیپلز پارٹی سے کام کیوں نہیں ہو رہا ہے سب کام ہو رہا ہے یونیورسٹی بنایا ہے یہاں پر کالجیں بنائے ہیں اسکولیں بنائے ہیں بہت ترقیاتی کام کیے ہیں پیپلز پارٹی والے نے اور مزید ان شاء اللہ امید ہے ہم پیپلز پارٹی والوں سے کہ وہ اور مزید کام کریں پیپلز پارٹی سے ابھی بھی امید ہے آپ کہتے ہیں کام کیا ہے اوکے آپ کو بھی لگتا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے کام ہوا ہے ہاں بالکل ہوا ہے کام لیاری میں بہت سے کام ہوئے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے یوتھ کے لڑکے تھے بہت سے نوکریاں ملے ہیں نوکریاں لگے ہیں بہت سے ایسے مسائل ہیں پیپلز پارٹی نے حل کیے ہیں لیاری کے لیے تو لیاری بھٹو صاحب کا گڑھ ہے ابھی تک بھی ہے اس کے گڑھ ہے زندہ ہے بھٹو ہمارا نعرہ ہے لیاری یعنی آپ وہ بات کر رہے ہیں کہ جو لیاری کے عوام ہمیشہ سے کہتے تھے کہ ہم جو ہیں وہ فٹ سولجرز ہیں یعنی ہم فوجی ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے اور پھر محترمہ کے بارے میں کہا جاتا تھا اور اب بلاول بھٹو کے بارے میں بھی یہی بات ہوتی ہے
तो अगर वाकई पीपल्स पार्टी ने काम किया है और इलेक्शंस में उन्हें वोट भी पड़ते हैं, तो फिर अभी बलदियाती इंतखाब में पीपल्स पार्टी को उम्मीदवार क्यों नहीं मिल रहे थे? यहाँ से उम्मीदवार मिल रहे थे बिल्कुल यहाँ पर, और कई उम्मीदवार मिले जब जो है पीपल्स पार्टी जो इलेक्शन में पार्टिसिपेट उसने किया और कामयाब भी हुआ यहाँ से। सीटें कम ली वो अलग बात है कि आपको पता है कि इस मुल्क में इलेक्शन कमीशन भी किस किस्म का है, जिसमें जो है धांधली और ये चीज़ें भी होती हैं, तो इस वजह से ये मसला था, वरना पीपल्स पार्टी इस इलाके में काम कराती है, इस वजह से जो है यहाँ की आवाम उसको हमेशा वोट देती है। अच्छा, ये जो ऑपरेशन हुआ है अब रेंजर्स का, आप बताएंगे उसके बारे में कि कितने हालात बेहतर हुए हैं यहाँ लियारी पे? तो हर वक्त हम देख रहे होते थे कि कुछ ना कुछ चल रहा है। जी बिल्कुल बेहतर हो गए हालात, अल्लाह का शुक्र है, अभी 100% बेहतर हो गए हालात। लियारी के आवाम जो है वो इस ऑपरेशन को सपोर्ट करते हैं? बिल्कुल बिल्कुल बेहतर हो गए हैं, अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर हो गए। डेवलपमेंट वर्क के हवाले से बोलना चाहेंगे? देखिए लियारी के काम तो हुए हैं, हम मानते हैं हुए हैं, मगर आज यहाँ लियारी में कॉलेज हैं जो बंद है। अच्छा। बने हुए हैं अभी तक, यानी ना पानी का मसला हल हुआ है, ना बिजली का मसला हल हुआ है, लोड शेडिंग तो वही की वही है, वजीर आजम ऐलान करते हैं 3 घंटे की लोड शेडिंग होगी, कहाँ है, वही 9 घंटे, वही 7.5 घंटे, वही 12 घंटे, यानी जाने का पता है कि इस टाइम में जाएगा, आने का पता नहीं है कि किस टाइम में बिजली आएगा। यानी आप ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने तो काम किया है, लेकिन वफाकी हुकूमत जो है, जो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत है वजीर आजम की, वो यहाँ से बुरा सलूक कर रहे हैं, ये कह रहे हैं आप? वफाकी हुकूमत को भी मैं नहीं कह रहा हूँ, अगर मेरा यानी कहने का मकसद ये है, अगर लियारी जनरल है तो उसके कोई डॉक्टर निजाम नहीं है, अगर शनाख्ती कार्ड का ऑफिस है दफ्तर है तो उधर एक बंदा जाता है 3 दिन 4-4 दिन, उसको टोकन नहीं मिलता है। ये तो सुबाई हुकूमत का काम है ना, जो पीपल्स पार्टी की वो है, मगर ये है अगर हमें एक और शनाख्ती कार्ड ऑफिस दे दें क्या हो जाएगा, कुछ होएगा, गवर्नमेंट है सिंध हुकूमत चला रही है, एक ऑफिस और चाहिए शनाख्ती कार्ड नहीं है, हम पीसते जा रहे हैं, बाकी कोई काम नहीं हुए हैं, क्या काम हुए हैं हमें बताएं, कोई बता। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है कि शुरू में आपने 3-4 आपके बिल्कुल बगल में साहब खड़े हुए, वो कह रहे हैं कि जी मुतमईन है पीपल्स पार्टी ने बहुत काम किए, आप कहते हैं कि जी पीपल्स पार्टी ने काम नहीं किए हैं, शिकायत जो है वो अभी यहाँ से भी आ रही है, आप लोगों की मेजोरिटी जो है, यानी ये हमारे शिकायतें हम जाहिर कर रहे हैं कि ये नहीं है हमारे अंदर, अभी एक दफ्तर है झांकीवाड़ा बिजनौर चौक में, पूरे लियारी में एक ही है, दो तो होने चाहिए ना, लियारी बहुत बढ़िया है। अच्छा, आप क्या बताएंगे कि लियारी के मसाइल हैं क्या जो हल नहीं हुए? मेरी एक छोटी सी मसला है कि मेरी कौम बड़ी निराली है, खुद ही वोट देती है 100 डाकुओं को, पानी भरती है डब्बों में चील चौक से, इंसाफ मांगती है राय शरीफ ऐसी, फिर भी कहती है जिए भुट्टो जिए अल्ताफ जिए नवाज। क्या बात है, ये सारा जवाब यही है, बाकी यही है, सबने खुद वोट दिए, मैं एनएसी बना गया हूँ सदर से, उन्होंने बोला नहीं बनाया कि आप लियारी के, मैंने कहा लियारी क्या पाकिस्तान में नहीं है क्या? पीपल्स पार्टी को वोट दिया? नहीं, किसी को वोट नहीं दिया, मैंने नहीं दिया, सब चोर है, किसको वोट दे, फिर आ जाते हमारे पास पीपल्स पार्टी ने हमें क्या दिया, ये हर बैठे बेचारे ना पानी है ना बिजली है, ये भारत लियारी जिसके पास 3 ग्रेड है दूसरा लैंड माड़ीपुर वेस्ट आप या लैंड नहीं है, खुद ही वोट देती है, फिर खुद ही कहती है कि जी चोरों को वोट दे, आप देखे पीछे खुद ही पानी भरे डब्बों में, यहाँ से भर के सुबह डेली यहाँ लेडीज खड़ी होगी, हाँ यहाँ पे पानी के लैंड में पानी का। अच्छा, ये वाले डब्बे जरा दिखाएं, ये जो पीछे पड़े हुए हैं, ये कह रहे हैं कि खुद से पानी भरते हैं, यहाँ पर पानी नहीं मिलता है और लाइट भी नहीं है इस वक्त, वो कह रहे हैं इनका यही मसला है, इनका हमारा पास में हमारे उनका कसूर नहीं है, हमारा अपना कसूर है, हम खुद वोट देते हैं, आम का कसूर है, कसूर हमारा अपना, सबको पता है काम नहीं करते फिर भी बोलते इलेक्शनों के बिना फिर रहे यहाँ पे लोगों का, आप तो कैसे बड़े काम किए हैं वो सुन लें, बिल्कुल हम कभी भी कहता हूँ, मगर सपोर्ट करें ना वपा की, सपोर्ट करें इनको फिर वो आगे बढ़ेंगे ना, एक मिनट वकाल सपोर्ट करें ठीक है, मैं आपको पीछे 5 साल सत्ता थी गवर्नमेंट थी, फिर क्या किया आपने 5 साल में, वो क्या किया, वो भी आपके फुल पावर था ना, फुल पावर था, पानी है अल्लाह का शुक्र है, बहुत कुछ है एक, ओके ये बड़ा दिलचस्प, बिलावल भुट्टो सरदारी को एक चांस देवे इंशाल्लाह ताला, आप देखे लियारी को इंशाल्लाह पैरस पर आएगा। अच्छा चले, ये बड़ा दिलचस्प, यहीं पे आर्गुमेंट शुरू हो गया कि एक तरफ से राय आ रही है कि जिसको भी वोट देते हैं वो काम नहीं करता, कुछ इश्यूज इन्होंने बता दिए, दूसरी जानी पीपल्स पार्टी के हवाले से राय वही है कि जी पहले भी यहाँ से पीपल्स पार्टी को वोट पड़ता रहा है और आइंदा भी पीपल्स पार्टी को वोट देंगे, लेकिन ये बात इनकी दुरुस्त है कि आवाम खुद ही वोट देती है और उसके बाद ज्यादातर जो लोग हैं वो शिकायत कर रहे होते हैं कि जिन लोगों को हमने वोट दिया है वो काम नहीं कर रहे। बहरहाल आप कुछ कहना चाह रहे हैं इस हवाले से, लियारी के मसाइल के हवाले से बात करना चाह रहे हैं? लियारी की यही बातें हैं कि रात दिन मकसद यहाँ पे लोग मेहनत करते हैं लेकिन किसी को जॉब वगैरह नहीं मिल रही, इसलिए जराइम कम होंगे कुछ, अगर इन लोगों को भी जॉब वगैरह पे कहीं पे
मिले इनको भी, तो ये है कि इनके लिए फिर। अच्छा मुझे बताएं यहाँ पे वैसे जराइम की शरह कम हुई है पहले की नस्बत? कम हुई है लेकिन ये ख़त्म नहीं हुई है। हाँ वही शेर शाह में हर जगह पे वो मसले आगे हो रहे हैं, लेकिन इनको भी अगर जॉबें वगैरह दी जाएं तो ये कम और हो जाएंगे। कोई नौकरी वगैरह तो खोले ना, लोगों ने घर बार कैसे चलाने अपने। आपको लगता है कि हुकूमत ये जिस तरह कह रहे हैं कि आवाम को नौकरियां दे, नौकरियों के लिए यहाँ पर सड़कें बनाने के लिए, पानी का इशू है उसके लिए, काम हो रहा है कुछ? नहीं कुछ भी नहीं हो रहा मैडम। हम यहाँ रेक्सर पुराना गोलीमार मेवा शाह कब्रस्तान के पास रहते हैं, यहाँ आए दिन वारदातें होती है और मीठा पानी तकरीबन 5 साल से मीठा पानी नहीं है। खारा पानी वो है जो दरिया का पानी, ये समझ लो कि खारा पानी वो है। हमारे इलाके के जितने नाजिम हैं वो वोट ले के सीट पे बैठने के बाद वो लोग गायब भी हो गए, उनका कोई हाल अहवाल नहीं है। ना मीठा पानी है, ना रोड है और ना कोई और वहाँ है। वहाँ वारदातें इतनी होती है और अच्छा, अभी भी हैं यानी जराइम, रात में जराइम होते हैं वगैरह दिए जाते हैं, ये खुद खा जाते हैं, किसी गरीब को नहीं मिलता। इलाके में कोई भी तरक्की काम नहीं अभी तक हुआ, बल्दियाती इलेक्शन होने के बाद भी अभी तक कोई काम नहीं हुआ। मेवा शाह कब्रस्तान रेक्सर पुराना गोलीमार हसन औलिया विलेज, आप वहाँ आके इंटरव्यू लेडीज से लेंगे, जेंट्स से लेंगे, बच्चे आपको यही कहेंगे कि काम नहीं हुआ। ठीक है, पानी का वैसे वाकई में यहाँ पर बहुत बड़ा इशू है, जिस तरह वो दिखा भी रहे थे कि ये खुद से भरा जाता है पानी, यहाँ पानी नहीं आ रहा, यहाँ पर लाइट नहीं है। वो कह रहे हैं जाने का तो पता है लेकिन वापस कब आएगी लाइट कोई पता नहीं है। आप क्या कहेंगे? मैं ये कहूँगा सबसे पहले कि सब हमारे जो बुनियादी मसला है ये तो ख़त्म नहीं हो रहा, और यह रोज़गार का बहुत बड़ा इशू है। यूनिवर्सिटियाँ हैं, टीचर्स और सर जो बहुत कम हैं, अस्पतालें हैं, यहाँ डॉक्टर ना होने की वजह पर हम सेवल की रुख करते हैं। हमारे यहाँ लियारी में लियारी जनरल हॉस्पिटल है लेकिन यहाँ पर डॉक्टर वगैरह कुछ भी नहीं है, सहूलत हमें कुछ भी फराहम नहीं हो रहा। और हमारे यहाँ एजुकेटेड लोग हैं, स्टूडेंट हैं, और हमारे यहाँ बहुत सारे सुपरस्टार यानी के बॉक्सर यहाँ से हमारे यहाँ हैं, और बहुत सारे स्पोर्टमैन जो फुटबॉलर्स बहुत ज़्यादा जी फुटबॉलर एंड बहुत सारे यानी के सुपरस्टार यानी के पाकिस्तान के लिए खेलते थे। अब यहाँ पर कोई खास तरह का तवज्जो नहीं है। हाँ अलबत्ता आते हैं, विजिट करते हैं लेकिन फौरन चले जाते हैं, एलो आए करके अपने जो पुराने दफ्तर थे रानी के दौर पर उस वक्त यहाँ आते थे, इसके बाद यहाँ का आना बंद हो गया। बिलावल साहब आए थे यहाँ, ली मार्केट आए थे, उसके बाद यहाँ का दौरा नहीं हुआ। यहाँ आकर देखे एक एक लोग से पूछे, हम मानते हैं ये लियारी जो है पीपल्स पार्टी का गढ़ है, लियारी सब मानते हैं, पठान हो, माजिर हो, बलोच हो, ये कहते हैं आँख बंद करके ये यकीन करते हैं कि लियारी जो है पीपल्स पार्टी का गढ़ है, लेकिन लियारी वालों को उस तरह का बिहेव नहीं कर रहे हैं। यानी पिछले 50 साल हो गए तकरीबन पीपल्स पार्टी का कला इस इलाके को कहा जाता है, और ये कहते हैं कि अभी भी वोट देंगे तो पीपल्स पार्टी को ही देंगे, लेकिन जो तवक्कात पीपल्स पार्टी से वाबस्ता थी वो शायद उस तरह से पूरी नहीं हो रही बकौलिंग के। एक ब्रेक हम यहाँ पर लेंगे और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो आपको हम लेकर चलेंगे लियारी के इलाके कलरी में और अहमद शाह बुखारी रोड पर। ये वो जगह है, ये वो इलाका है जो आज से पहले आपने किसी टॉक शो पे, किसी न्यूज चैनल पर नहीं देखा होगा। आज फर्स्ट टाइम पहली बार आप किसी न्यूज चैनल पर वो इलाका देखेंगे। आज से तकरीबन साल पहले जब ये ऑपरेशन शुरू नहीं हुआ था रेंजर्स का, तब यहाँ पर जो हालात थे, यहाँ पर जो जराइम थे, यहाँ पर जिस तरीके से टारगेट किलिंग थी और पीपल्स अमन कमेटी की वजह से यहाँ पर कोई जा नहीं सकता था, हत्ता कि पुलिस तक यहाँ पर एंटर नहीं हो सकती थी, और इस इलाके के बारे में कहा जाता था कि यहाँ पर चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। अब उस इलाके में जाएंगे जिसको द मोस्ट डेंजरस एरिया ऑफ लियारी करार दिया जाता था, और पहली बार आज ये आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देखेंगे। हमारे साथ रहिएगा, एक ब्रेक के बाद मिलते हैं। आप
आपने मनाजिर देखे हैं, जिस सियासी शख्सियत की एंट्री के मनाजिर आपने देखे हैं और बड़ी तादाद में लोग उनसे मिल रहे थे, सरदार नबील गबोल साहब, जो इस इलाके से लियारी से गुज़श्ता दो दहाइयों से आवाम जो है उनको वोट डालती आ रही है, जितवाती आ रही है, और आज यहाँ पर उनका इस्तकबाल करने के लिए भी लोग मौजूद हैं। और जैसे ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि अहमद शाह बुखारी रोड, ये वो रोड है, ये वो इलाका है जिसको सबसे ज़्यादा खतरनाक तरीन इलाका कहा जाता था, और यहाँ से आज तक किसी टॉक शो में, किसी टीवी चैनल पर आपने कोई भी शो, कोई भी कवरेज जो है वो नहीं देखी होगी। इस हवाले से भी आपको मजीद बताएंगे कि इस इलाके में अब क्या बेहतरी आई ऑपरेशन के बाद। लेकिन पहले तो गबोल साहब, पीपल्स पार्टी क्लेम करती थी कि नबील गबोल साहब लियारी में एंटर नहीं हो सकते, तो ये एंट्री कैसे हो गई फिर? ये अवाम बैठी इनसे पूछ लें कि ये मुझे ज़बरदस्ती, मैंने गन पॉइंट पे तो एंट्री नहीं दी है, मैं आता रहता हूँ, ये मेरे अपने हैं, मेरे बच्चे हैं सारे, और मैं पला बड़ा हूँ इसी लियारी में, और लियारी मेरा घर है, और कोई अगर समझता है कि मैं लियारी में एंट्री नहीं मार सकता हूँ तो वो आके देख लें यहाँ पब्लिक को। और ये अभी आज मेरा, इस वक्त आप यहाँ आइए, मेरा तीसरा प्रोग्राम है। मैं इससे पहले आगरा ताज कॉलोनी से, वहाँ से प्रोग्राम करके आ रहा हूँ, लियारी यूथ अलायंस एक हमारा है, उन्होंने दावत दी थी, वहाँ पर मैंने एक शनाख्ती कार्ड नादरा का मोबाइल वैन अरेंज किया, वहाँ पर लोगों के शनाख्ती कार्ड बन रहे हैं। अभी ये अहमद शाह बुखारी रोड, ये वो इलाका है जो बहुत ज़्यादा टेंस होता था अपने एक वक्त में, जहाँ पर पीपल्स अमन कमिटी उस ज़माने में होती थी। तो अब आप देखें, ये सारा क्रेडिट मैं रेंजर्स को दूंगा, क्योंकि ये रेंजर्स की मेहनत से, रेंजर्स के ऑपरेशन से यहाँ से क्राइम का खात्मा। आप पे भी तो हमला हुआ था यहाँ? मुझ पे तो हमले क्या, मुझे तो रोज थ्रेटनिंग कॉल भी आते हैं, हमले भी होते हैं, मुझे परवाह नहीं है, क्योंकि मैं शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा कहती है ना, मैंने आवाम के लिए जान दी है, इन्हीं लियारी शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा, ये सामने लियारी जनरल हॉस्पिटल है, यहाँ आई एक दफ़ा नहीं 10 दफ़ा आई हैं, और ये भुट्टो साहब ने ही बनाया था। और लियारी जनरल हॉस्पिटल में एक जलसे में शहीद बेनजीर भुट्टो साहब ने ये बात कही थी कि ये लियारी के लोग, लियारी के आवाम मेरे लाडले हैं, इनको कुछ नहीं बोला। तो इसी तरह जैसे ये लियारी के आवाम उनके भी लाडले हैं, मैं भी उनका लाडला था, आज वो दुनिया में नहीं, ये मेरे लाडले हैं सारे, ये मेरे आवाम है, ये मेरे लोग हैं सारे। आपके लाडलों से भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जिस तरह आपने लियारी जनरल हॉस्पिटल का जिक्र कर दिया, ये बिल्कुल ही साथ बिल्डिंग है, हम वहीं से गुजरते हुए देखते हुए आए हैं। अस्पतालों के हवाले से, तालीमी इदारों के हवाले से, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, डेवलपमेंट के हवाले से, ये लोग अभी भी कहते हैं कि जी हम भुट्टो साहब को वोट डालते आए थे, अभी भी उन्हें ही डालेंगे, फ्यूचर में बिलावल भुट्टो जरदारी को वोट पड़ेगा, कुछ लोगों से हमारी बात भी हुई। लेकिन इन तमाम चीज़ों के लिए, जो आवाम की सहूलियात ज़रूरियात हैं, उनके लिए क्या हुआ? देखिए, मैं 5 साल से लियारी का नुमाइंदा नहीं हूँ, तो ये सवाल आप उन आज के नुमाइंदे से करें जो आज लियारी के MNAs MPAs हैं, जो शहीद बेनजीर भुट्टो ने कारनामे किए हैं वो दुनिया के सामने हैं, कि ढकी छुपी बात नहीं, आज भी लोग उनको याद करते हैं। उन्होंने लियारी में, ये लियारी जनरल हॉस्पिटल मैंने कहा आपको बनाया, लियारी के अंदर यूनिवर्सिटीज़ दी है, मेडिकल यूनिवर्सिटी दी है लियारी के लिए, जो शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा ने किए वो किसी ने नहीं किया है, और इसलिए आज लोग उनको याद करते हैं, शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा। तो मैं समझता हूँ कि देखिए, ये प्यार मोहब्बत है, उन्होंने तो अपनी जान दे दी इस मुल्क के लिए, इन आवाम के लिए जान दी है। तो आज जो आप ये सवाल कर रही हैं, तो आज वो मैं आप इसलिए कर रही हूँ क्योंकि गुज़श्ता देखा जाए, चलें ये 5 साल तो नहीं, लेकिन फिर भी पीपल्स पार्टी के ही नुमाइंदे हैं, लेकिन उससे पहले लोगों ने आप पर एतमाद का इजहार करते आए हैं, दो दहाइयों से करते आ रहे हैं। आप यहाँ के लोगों से पूछ लें, मैंने यहाँ पर अपने दौर में, मैंने आपको जैसा बताया कि ये जितने सड़कें बनी थी ये मैंने बनाई हैं, ये आपका अहमद शाह बुखारी रोड एक दफ़ा नहीं 3 दफ़ा मैं बना चुका हूँ, ये साथ में टेनरी रोड है, इस टेनरी रोड को मैंने बनाया, मिर्ज़ा आदम खान रोड मैंने बनाया, और लियारी के अंदर आप उस तरफ अगर जाएँ, UC 11 पहले हुआ करता था, जो आजकल UC 15 है, वहाँ पर बकरा पीढ़ी, जो चील चौक है वो मैंने बनाया है, जो चील लगा हुआ है वो मैंने बनाया था, वहीं से हमारे प्रोग्राम का इंटरव्यू है। तो चील जो है, ये चील आप देखेंगी ना, तो ये मैंने ही डिजाइन करके मेरे ही फंड से बनाया हुआ है चील चौक। तो और लोगों को नौकरियां, यहाँ पे लोगों को रिक्शे, ये सब चीज मैंने अपने हुकूमत दौरे इक्तदार में दी है, लेकिन मैं 5 साल से नहीं हूँ, तो आज लोगों को आज अगर ये नारे मेरे लिए लगाते हैं तो कोई वजह है ना। चलें आप बता दें पहले, क्या गबोल साहब ने क्या काम किए? चलें आप इधर आ जाएं, थोड़ा आप ही से बात कर लेते हैं, क्योंकि आप बहुत भरपूर अंदाज में नारे लगा रहे थे ना गबोल साहब के लिए, क्या काम करवाएं गबोल साहब ने? 5 साल से हम लोग मजबूर हैं, क्योंकि अब जो जितने लीडर आए हुए इसके बाद सारे 2 नंबर है। अच्छा। जो नौकरियाँ मिलते लाख लाख रुपये में बेच देते,
समझ में आते। लियारी वालों को अभी लियारी में जो है ना नौकरी लेने वाले जो सत्तार कबोल के पास जाते थे ना वो नौकरियां भी देते थे, रश्के भी देते थे। अभी यहाँ हम लोग बैठे हुए मलीर के लड़के लगे हुए, कहाँ भाई मेरे को शाहजान के हम भतीजे, आपका घर मलीर में, हमारे घर सामने, हम नहीं लगते, आप कैसे लगे? सीमेंट कंपनी वाला उधर के आदमी आए इधर नौकरी में लगे हुए। अभी हम लोग किधर है, औरंगी टोन के आदमी है, लियारी के क्या नहीं, औरंगी टोन वालों का के अगर ये जवाब होता था ना, ये तो लियारी वालों को पहले सोचता था। अच्छा, वो चीज अब नहीं हो रही। नहीं हो रहे तो हम लोग तकलीफ है ना, तकलीफ है, इसलिए तो इसको इसलिए बुलाया भाई, आपके तो जरूरत है, आप हमारे हीरो है, समझ में आते। क्यों इसको थोड़ा एहसास है, उन्हों को नहीं है, वो पैसे के पीछे, ये तो अपने अवाम के पीछे बोलते हैं। हमारे जो है ना बच्चे काम में लगे, अगर नहीं थे काम भी नहीं ना, तो इन्होंने रश्का बांध दिया। इसको तो बहुत शाबाश है। आप कहते हैं कि अभी जो काम हो रहा है आप उससे मुतमईन नहीं? अच्छा, मैं चाहती हूँ जरा लोगों से भी हम बात करें। अस्सलाम वालेकुम जी, आप बताएं, आप गबोल साहब का इस्तकबाल तो यहाँ पे कर रहे थे, लेकिन वैसे लियारी के मसाइल हैं क्या, क्या क्या इशूज हैं? लियारी का मसाइल ये है, लियारी के लिए तो कोई भी नहीं कर सकता है, जो भी आता है अपने करता है। लियारी को तो जरूरी है, ये नौजवान है, निकलते भी नहीं है घर से, पर लियारी के लिए तो कुछ करे ना, तो इंसान हम जान भी देता है उसके लिए। क्या क्या करें, वही तो मैं पूछ रही हूँ, मसला क्या है? हमको नौकरी दे दे जवानों को। हमारे लियारी में कोई पूछे कि किसी के बच्चे को रोजगार मिला है, और एक को भी नहीं मिला है, इसलिए कि आज जो है ना नबील गवोल आया है तो हम लोग इतने कड़े हैं, हम अपना फरियाद कहाँ ले जाए। नहीं तो अभी यहाँ से जिन लोगों को वोट डाले आपने, वो नहीं आते यहाँ, विजिट नहीं करते, नहीं सुनते आपके मसले? नहीं, वो आना चाहते हैं, मगर वो थोड़ा सा उनको घबराहट होता है, शायद वो नहीं आते उस तरीके से। नहीं, क्यों घबराहट होता है, जब यहाँ के लोगों ने उन्हें वोट डाला है, उन्हें कामयाब किया है, तो फिर घबराहट क्यों होती है? घबराहट इसलिए होता है कि वो लोगों यहाँ थोड़े हालात ऐसे खराब थे पहले, उसी वजह से जो है ना हो सकता है। हाँ, लेकिन ये वैसे ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, मुझे इसका जरा गबोल साहब जवाब पहले आप दें कि इन्होंने कहा घबराहट होती है, हालात खराब हैं इसलिए वो नहीं आते, तो उन्हीं खराब हालात में वो लोग वोट मांगने भी तो इनसे आते हैं ना। बहाने तो लोग करते हैं कि जी हमारे पास कोई वसाइल नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि हम ना, मैं किसी को ब्लेम करूँगा, किसी MN MPS को, हर कोई अपने टाइम से आया, टाइम पे चला जाएगा। 2018 के इलेक्शन अब करीब है, सबको पता चल जाएगा कि लियारी में लोग किसको चाहते हैं। लियारी वो इलाका है जिसने बहुत बड़े बड़े नाम पैदा किए हैं, फुटबॉल की अगर आप बात करें, जिस तरह इन्होंने कहा कि ये यहाँ के मशहूर आर्टिस्ट हैं, कॉमेडियन हैं, तो कोई शक नहीं है कि यहाँ पे बहुत हुनर वाले लोग जो है मौजूद हैं, बड़ा टैलेंट मौजूद है, लेकिन बात वही है कि उनको अपॉर्चुनिटीज कितनी फराहम की जाती हैं। इंटरनेशनल फुटबॉलर, वाह क्या बात है, इंटरनेशनल फुटबॉलर के बेटी से वापस। देखें वही बात हो गई ना कि एक और हमारे पास यहाँ पर, तो यहाँ लियारी ने इतने बासलाहियत हुनर लोग पैदा किए हैं, तो लियारी के आवाम को क्या मिला है? आज गिंगवारों ने हमारे ऊपर हमला किया, पूरा लियारी को यरगमाल बनाया। जब MPA MNA हमारी करीबी नहीं आते, कहते कि वो डरते हैं। जब एक बंदा MPA MNA बनता है तो उसका फर्ज बनता है अपने इलाके में विजिट करना ही करना है, समझ में आया, तो उसमें कोई डर कोफ नहीं। लेकिन उसके बावजूद भी ना MPA ना होते MNA ना होते हुए नबील गबोल उस दौर में भी आए थे जहां हालात यहां खराब थे, हमने खुद उन्हें रिसीव किया यहाँ, समझ में आया। यही दौर था, गोलियां चल रही थी, बम गिर रहे थे हमारे ऊपर, कोई ना हमारी MPA ना कोई MNA ना कोई हमारी मनस्टर इस इलाके में नहीं है, इस वाइट शख्स को हमने देखा, हमसे मुलाकात भी हुई है, समझ में आया, अच्छा खासा माहौल पे मुलाकात हुई, अकेलापन आया, ना गार्ड ना सिक्योरिटी समेत कुछ भी हमने इसके साथ नहीं देखे, समझ बगैर गार्ड के, ठीक है वो तो हमने देख भी लिया था। मैं आपसे बात करती हूँ, लेकिन गबोल साहब ये बताइएगा कि फ्यूचर के इरादे क्या है फिर पीपल्स पार्टी लियारी? फ्यूचर इंशाल्लाह लियारी से, मैं अपने लियारी के आवाम को खाली अकेला नहीं छोड़ूंगा। 2018 के इलेक्शन में इंशाल्लाह मैं लियारी में इलेक्शन लड़ूंगा और कामयाब होगा इंशाल्लाह। इसका जवाब आसान नहीं है, आप क्या कहना चाह रहे थे? अस्सलाम वालेकुम, मैं लियारी का बेटा, लियारी को अपनी माँ समझता हूँ, मैं खुद एक सियासी और सियासी लड़का हूँ, हर जमात का मेरा रब्ता होता है, पर जो लोग लियारी को अपना बेटा समझते हैं, लियारी को अपनी माँ समझते हैं, ऐसा बेटा हम नहीं समझते हैं। अभी जब वफाक नवाज शरीफ के पास गया तब हाजी कैम का नाला याद आया, जब वफाक नवाज शरीफ के पास गया तब बकरा पीढ़ी के पोल हटाना इनको याद आया, पहले कहाँ थे?
पहले ये कहाँ सो रहे थे, नहीं मानते ऐसी गवर्नमेंट को, चीन हुकूमत को हम रद्द करते हैं इंशाल्लाह 2018 में ऐसे वोट लेंगे, इनकी धांधली इनके मुंह पे मारेंगे, इनके डब्बे इनके जाली वोट इनके मुंह पे मारेंगे। लियारी के बच्चों को इस तरह इन्होंने जो है ना जलील ख्वार कर दिया, इधर बच्चा मैट्रिक का पेपर देता है पहले से ही 10 नंबर कटौती हो जाती है। ये कौन सा लियारी, हमें तो अभी इनको ख्याल आ रहा है अभी मेडिकल यूनिवर्सिटी लियारी की खुली है, ये कैसा ऐसे ऐसी हुकूमत नहीं मानेंगे इंशाल्लाह 2018 2018 इंशाल्लाह ये नौजवान इनके मुंह पे इनके गंदे ये ब्लड पेपर मारेंगे। हुनर की बात कर रहे हैं ना, तो इसमें मुझे एक फ्यूचर का सियासतदान नजर आ रहा है जैसे ये बात कर रहा है। इंटरनेशनल एक साइकिलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पहले तो हम 92 चैनल का वेलकम करते हैं लियारी में, शुक्रिया। सरदार नबील कबूल को हम वेलकम करते हैं। हमारे पास लीडरशिप लियारी में कुछ भी नहीं है, ना MPA ना MNA कुछ भी नहीं है। एक वाइस शख्स है जो सरदार नबील गबोल, जो हर महीने दो महीने के बाद लियारी का विजिट करते हैं, रात हो दिन हो वो कुछ भी नहीं देखते हैं, अपने लियारी के अवाम के लिए यहाँ पर आते हैं। हम सरदार नबील गबोल के साथ हैं और लियारी के लोग सरदार नबील गबोल को ही चाहते हैं। सरदार नबील गबोल लियारी में आएंगे इंशाल्लाह ताला, ज़रूर आएंगे। अच्छा, यहाँ पे ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक से वापस आते हैं तो फिर हम आपको कुछ और जो लियारी का एरिया है वो भी दिखाएंगे। गबोल साहब भी हमारे साथ जा रहे हैं और यहाँ पे मजीद क्या क्या काम करने की जरूरत है वो भी आप तक पहुँचाते हैं। हमारे साथ रहिए, इस ब्रेक के बाद मिलते हैं। खुशामदीद, आपको जिस तरह हमने बताया था कि अहमद शाह बुखारी रोड पे हम मौजूद हैं जो कि लियारी की सबसे डेंजरस रोड, सबसे डेंजरस इलाका जो है एक टाइम पे तसव्वुर किया जाता था और अब इसके हालात बेहतर हुए हैं। नबील कबूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनके काफ़ी मद्दाह जो हैं, फॉलोअर्स जो हैं वो भी साथ साथ आ रहे हैं। कबूल साहब, ये क्योंकि इसी रोड पर हम चलते हुए आ रहे हैं तो ये जो यंग सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, ये क्या चल रहा है? क्योंकि मेरी नज़र यहाँ इसलिए ठहरी है क्योंकि फ्री ट्यूशन सेंटर लिखा हुआ है, तो ये तो लियारी के लिए एक अच्छी चीज़। एक्चुअली क्या है कि यहाँ लियारी में हमारे जो नौजवान हैं वो वॉलंटियरली फ्री सर्विस देते हैं, अपने बच्चों को वॉलंटियरली फ्री एजुकेशन और ट्यूशन पढ़ाते हैं। आपको पता है स्कूल का माहौल कैसा है और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर इंग्लिश टीचर्स भी हैं, तो मैं अभी आपको अंदर लेकर जाता हूँ और आप देखें किस तरीके से बच्चे पढ़ रहे हैं। तो ये यहाँ के नौजवानों ने जो है एक फ्री वॉलंटियरली जो है ये आगाज़ किया ट्यूशन सेंटर का और माशाल्लाह बहुत कामयाब। यानी अगर इसको इस तरह से देखा जाए कि अगर हुकूमत ने कहीं पर नहीं किया, जिनकी जिम्मेदारी बनती थी नहीं किया, तो इस इलाके के अपने लोगों ने इकट्ठे होकर रजाकाराना तौर पर एक फ्री ट्यूशन सेंटर खोला। एग्जैक्टली, बिल्कुल आपने सही कहा कि लोगों ने अपनी मदद आपसे ये ट्यूशन सेंटर बनाया इन्होंने। और ये जो है ट्यूशन सेंटर जो जितने लड़के नौजवान हैं इसी इलाके से और दूर दराज से भी आके बच्चों को पढ़ाते हैं और काफी बच्चे यहाँ पर जो है फ्री एजुकेशन ले रहे हैं। चलें देखते हैं अंदर फिर। अच्छा, तो यहाँ पे हम आ गए हैं, मुझे मुख्तलिफ क्लासरूम्स बने नजर आ रहे हैं छोटे छोटे से, क्लास 7th अलग है, वहाँ पर 9th लिखा हुआ है। बिल्कुल, ये हर क्लास 1, 2, 3, 4, 5, 7 तक है। थर्ड है, ओके। थर्ड, और भी ये बढ़ा रहे हैं, हम इसको कोशिश कर रहे हैं कि और इसको बढ़ाएं, आगे जो जगह खाली है वहाँ पर बिल्डिंग बना के दें। बच्चों बहुत अच्छा लग रहा है जिस तरीके से बच्चे जो है एटलीस्ट पढ़ने के लिए आ रहे हैं, स्टूल्स नहीं है, कुर्सियाँ नहीं है, लेकिन फिर भी हाँ नीचे बैठे में दरियाँ बिछाई हुई हैं, लेकिन पढ़ाई जो है वो उसके लिए ज़रूर यहाँ पर आ रहे हैं। तो यही तो वो चीज़ें हैं जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हुकूमत जो है वो करे। देखिए, हुकूमत को करना चाहिए, जाहिर है साथ में एक स्कूल मैंने ही अपने दौरे हुकूमत में यहाँ पे जिगरी स्कूल है वो बनाया था और बहुत अच्छा वहाँ पर बाद के बाद कोई स्कूल नहीं बना। नहीं, उसके बाद इस इलाके में कोई स्कूल नहीं है। मैंने इसको फिर बाद में जब मैं लास्ट टाइम MNA था मैंने रेनोवेट भी किया, लेकिन टीचर्स जो गवर्नमेंट के टीचर्स हैं वो सारे ऐसे हैं जिनको अलिफ बे भी नहीं आता है और गवर्नमेंट के जो टीचर्स हैं उनको ABCD भी नहीं आती। तो सारे वो जितने भी सिफारिशी हैं, आपको पता है कि 13,000
سفارشی برتی ہوئے جن کو خود پڑھنا نہیں آتا ہے، تو اس سے ان کے ماحول بچوں کے خراب ہو رہے تھے۔ تو یہ جو ینگسٹرز ہیں لڑکے، یہ خود والنٹرلی ان بچوں کو پڑھا رہے ہیں جو کہ قابل ہے۔ یہاں کون دیکھ رہا ہے، اس کے روح روا کون ہے، کون چلا رہا ہے؟ آپ ہیں؟ اچھا جی، رضاکارانہ طور پہ ساری چیزیں یہاں پر ہو رہی ہیں۔ اساتذہ کتنے ہیں ہمارے پاس؟ 25 سے تقریباً اساتذہ ہے، 25 سے قریب اساتذہ، 7 کلاس ہو گئے۔ وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس 11 پروجیکٹ اسٹیبلش ہوئے اور 88 کو اس کا قیام ہوا۔ اسٹریٹ اسکول سے ہم گلیوں میں پڑھاتے تھے، اس دوران بڑا مسئلے مسائل درپیش ہوئے، لیکن ہم نے تمام چیزوں کو پیش کیا، اور اس وقت بانی ہمارے سر یونس تھے، سر صلاح الدین تھے، سر ساجد تھے۔ ان کی محنتوں کی وجہ سے، ان کی کوشش وجہ سے کہ لیاری کے غریب بچوں کو تعلیم راستہ ہوا، تعلیم سے زیون کو راستہ ہوا، پھر 92 کو یہ لائبریری بلڈنگ بنی، پھر ہم یہاں آئے، اور باقاعدہ اپنے 11 پروجیکٹ جتنے بھی تھے ہم نے ان کا اسٹیبلش کر دیا، ان کا باقاعدہ تنظیمی امور، تنظیمی سرگرمیوں سے ان کا آغاز بھی کر دیا، اور الحمدللہ 11 پروجیکٹ ابھی اسٹیبلشڈ ہے ہمارے پاس۔ آپ پرنسپل ہیں اسکول کے؟ اچھا، آپ ہیں پرنسپل، آپ کیا کہیں گے کہ بچوں کے حوالے سے، خاص کر کیونکہ میں بہت سارے لوگوں سے بات کرتی بھی آ رہی ہوں، وہ یہ تو شکایت کر رہے تھے کہ تعلیمی ادارے نہیں ہیں، یعنی یہاں کے لوگ چاہتے ہیں کہ بچے اسکول جائیں، وہ شوق ہے بچوں میں بھی ہے پڑھنے کا، اور یہاں پر تعلیمی ادارے اس طرح سے نہیں ہیں۔ میڈم دیکھیں، مسئلہ ایسا ہے کہ 2000 سے پہلے ہمارے یہاں تقریباً میرے خیال سے 15 سے 20 اسٹریٹ اسکولس تھے۔ صحیح ہے کہ اسکولی جو ہے نا اداروں میں تعلیم اتنی نہیں تھی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں ہمارے جتنے بھی یار دوست ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ جو ہے نا تعلیم کا سارا بیڑا جو ہے نا لیاری نے اٹھایا ہوا ہے اس وقت، اور اسی تسلسل سے جو ہے نا جتنے بھی اسٹریٹ اسکول تھے وہ باقاعدہ چل رہے تھے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ایک دور آیا اور ایک اس کے تحت جو ہے نا مسئلہ ایسے خراب کیے گئے کہ باقاعدہ جو سارے اسکول بند ہو گئے، لیکن لائن آرڈر کا سچویشن اتنا بیڈ ہو گیا کہ سارے اسکول بند ہو گئے، لیکن ہمارے کچھ ساتھی ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں جو اسکول بند ہیں، ہم ان سے رابطے میں ہیں کہ باقاعدہ ان کو اسٹارٹ کر دے واپس۔ کوشش ہو رہی ہے کہ مزید اسکول جو ہیں جو بند پڑے ہوئے ان کو بھی دوبارہ سے کھولا جائے، ری اوپن ہو وہ یہاں پر۔ اچھا، کیونکہ ہم تو اسکولس کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس سے ہی جڑا ایک بہت اہم مسئلہ صحت کا جو ہے، ہم بات کر رہے تھے یہ جنرل ہاسپٹل کی، اس کے بعد یہاں پر کیوں صحت کے مراکز، کوئی سرکاری ہسپتال، اور یہاں پر بھی سنا ہے، کیونکہ ہم سنتے ہوئے آ رہے ہیں لوگوں سے کہ بنیادی سہولیات جو ہیں وہ میسر نہیں ہیں اس ہسپتال کے۔ میں آپ کو سعدیہ ایک بات بتاؤں کہ بڑی دکھ کی بات ہے کہ یہ سامنے لیاری جنرل ہاسپٹل جو بھٹو صاحب نے بنیاد رکھی تھی، اس میں کوئی سہولت نہیں ہے، لوگ یہاں سے سول ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں اپنے پیشنٹس کو۔ اور میں یہی چاہوں گا کہ بلاول اور آصفہ بھٹو اور آصف علی زرداری صاحب اور وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ یہ سب چیزیں دیکھیں، اور یہ لیاری جنرل ہاسپٹل سندھ گورنمنٹ کے انڈر آتی ہے، گورنمنٹ آف سندھ ہے، اور ہمارے منسٹر جو ہیں صحت کے وہ آ کر خود دیکھیں اور یہ سہولتیں دیں، کیونکہ بڑا ہاسپٹل، اسی کے پیچھے میڈیکل یونیورسٹی بنائی گئی ہے، یہاں سے پچھلے سال کوئی 200 اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ ڈاکٹرز بن کے نکلے ہیں، اور یہ جو ہے یہ میرے دور حکومت میں نے زرداری صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ یہاں میڈیکل یونیورسٹی دیا جائے اور لیاری یونیورسٹی دیا جائے، تو زرداری صاحب نے کہا کہ ایسا کون سا کام کیا جائے جو لوگ یاد رکھے، تو میں نے کہا سڑکوں کے نیچے جو آپ کام کریں گے، روڈ کے نیچے گیس دیں گے وہ جو نظر نہیں آئے گا، سڑک بنائیں گے نظر نہیں آئے گا، لیکن یہ بلڈنگز ہیں یہ کام ہیں نظر آئیں گے۔ لیکن افسوس، پی ایم ایل این والی بات کر رہے ہیں آپ، وہ بھی بلیو کرتے ہیں نا اس چیز پہ کہ وہ کی جائے ڈیولپمنٹ جو نظر آئے، جو نظر آئے۔ اگزیکٹلی آپ دیکھیں نا، یہ لیاری جنرل ہاسپٹل گورنمنٹ سندھ نے، یہاں پر نہ پراپر ایکس رے مشین ہے، نہ ایم آر آئی ہے، نہ یہاں پہ سی ٹی اسکین ہے، نہ او پی ڈی آپریشن کا کوئی ایسا سلسلہ ہے، لوگ زخمی ہوتے ہیں یہاں سے سول ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں، تو یہ سب چیزیں سندھ گورنمنٹ کا کام ہے کرنا، ان کو کرنا چاہیے۔ اچھا ایک چیز بتائیے گا، کیونکہ ہم جس طرح پہلے پیپلز پارٹی کی بات کر رہے تھے اور لیاری کے عوام کہتے ہیں کہ جی بھٹو صاحب کو ووٹ دیں گے اور آئندہ بھی بلاول جب آئے گا اس کو ووٹ پڑیں گے، جنرل الیکشنز میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جیت رہی ہوتی ہے، اس بار 16 یونین کاؤنسل اور اس میں سے 6 سیٹیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی نے، 5 سیٹیں چلیں آپ کہہ رہے ہیں 5، تو اس کی کیا وجہ بنی کہ بلدیاتی انتخابات میں امیدوار اول تو نہیں مل رہے تھے اور اس کے بعد پھر کامیابی اس طریقے سے حاصل نہیں ہوئی جیسے ان کا دعویٰ تھا؟ دیکھیں لوگ آج بھی شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کو چاہتے ہیں، بلاول آف کورس شہید بینظیر بھٹو کا بیٹا ہے اور وہ اس کے اندر وہ خصوصیت ہیں جو شہید بینظیر بھٹو صاحبہ میں ہیں، ان کو چاہیے کہ یہاں لوکل جو ان کے عہدے داران ہیں، نمائندے ہیں، ان پر نظر رکھیں اور ان کی کلاس لیں،
आपके सामने आप पूरी लियारी घूमी है, तो मुझे नहीं लगता है कहीं पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको उनके जो नुमाइंदे हैं उनके हवाले से मिला। कुछ लोगों ने जरूर शुरू में कहा, वो भी सिर्फ पीपल्स पार्टी की वजह से कि जी पीपल्स पार्टी का वोट था, हम उनके भुट्टो साहब के सोल्जर्स। पार्टी का वोट पीपल्स पार्टी का है, वोट किसी इन लोगों का नहीं है, इनको तो कोई जानता भी नहीं है। और ये फिर मेरा सवाल फिर से वही होगा, जब आप 2018 में यहाँ से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे और एक तरफ आप कहते हैं कि वोट पीपल्स पार्टी का है, तो फिर पीपल्स पार्टी और नबील गबोले को जाएंगे? देखें, मैं फ्यूचर का हाल नहीं जानता हूँ, 2018 के इलेक्शन में मैं किधर होऊंगा, कहाँ पर होऊंगा, मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। लेकिन मैंने ये जरूर ऐलान किया है कि मैं इलेक्शन जरूर लियारी से लड़ूंगा, क्योंकि लियारी के लोगों को मेरी जरूरत है। आप कुछ कहना चाह रही बड़ी देर से? बेनजीर मेरा बहन था, मेरा भाई मर गया इसकी वजह से, गोली लग गया, मेरा बहन मर गया इसकी वजह से, मेरा इतना बेटी छोटा मर गया इसके वजह, मेरे बेटा इधर लियारी में बाड़ा वाला घर पे ले, मैं बेचता था बेचा था, हमारा तो बहन है बेन, ये बच्चा बिलावर पैदा हुआ मेरा सामने में गया उधर। अच्छा। ये सब तुम लोग पैदा हुआ मेरा साथ, अभी बाकी तो आया ना दबई में तुम्हारा साथ था, बोले देने ये भी हमारे जानने वाले पहचाने वाले, मुझे आपको जानता है इतना साल से, मैं छोटा बड़ा था बेनजीर का साथ था, मैं वर्क था उसका, अभी मैं गिर गया इधर दूसरा घर पे, मेरे को गोली लग गया, मेरे बहन को लग गया सब, वो तो मर गया, मैं तो जिंदा हूँ, दूसरा बहन जिंदा है, अभी मेरा तो बच्चा है बेनजीर का लड़का मड़का मेरा है, तो सबका नहीं है मेरा। अच्छा, और किसी का नहीं है? ठीक है, वो कह रही हैं कि बेनजीर जो थी मोहतरमा, ठीक है, वो कह रही हैं कि नबील गबोल भी मेरा बेटा है, बिलावल भी मेरा बेटा है, और मैं मोहतरमा की जो थी वर्कर थी वो मेरी बहन थी। मेरा बेटा है आसपा, मेरा बेटा है बिलावर, मेरा बेटा है बख्तावर, मेरा तो बेटा मेरा जान है। अच्छा जी, सीएम के नाम एक छोटा पैगाम देना चाहते हैं यंग सोशल की तरफ से, हम उनसे पर्सनली रिक्वेस्ट करते हैं कि वो पर्सनली विजिट करें लियारी के जितने भी एजुकेशन स्कूल हैं, ट्यूशन सेंटर हैं, ये हेल्थ के हवाले से हॉस्पिटल्स वगैरह हैं, उनका पर्सनली विजिट करें और खुद उनकी हालत ज़ार देखेंगे और इंशाल्लाह इन चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे और उनको महसूस करेंगे, क्योंकि अगर जब तक बड़े विजिट नहीं करेंगे, उनको देखेंगे नहीं, उनको समझेंगे नहीं, तो इंशाल्लाह मसले हल नहीं होंगे। एक चीज़ को किसी के हवाले कर दिया, फिर उसका कोई पुरसाने हाल ना हो, कोई पूछने वाला ना हो, तो जाहिर है वो चीज़ बिगड़ जाए, खत्म हो जाएगी। और यार सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एजुकेशन, एजुकेशन को फोकस किया जाए, क्योंकि जो अच्छी सोच होगी ना वो एजुकेशन से ही क्रिएट होगी। अगर एजुकेशन को आप तो बुनियादी बात है बिल्कुल, एजुकेशन को मारोगे तो मसले का हल कभी नहीं होगा और मसले बढ़ते जाएंगे और लियारी पिटता जाएगा और बर्बाद होगा। बहुत अच्छी बात है कि तालीम के बगैर तो जाहिर है वो पुख्ता सोच जो है वो पैदा ही नहीं हो सकती है। अच्छा, बच्चे कौन बात करेंगे? तुमने स्कूल में क्या पढ़ना सीखा? एबीसी। एबीसीडी सुना? ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी डब्ल्यू डब्ल्यू। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, थोड़ी सी हो गई गलती, लेकिन पढ़ तो रही हो ना तुम। अच्छा, और आप लोग बताओ कि यहाँ पर और तो स्कूल नहीं है, लेकिन आप इस स्कूल में आ रही हो, ठीक पढ़ाई है? यस। ये सिक्स क्लास के जनाब स्टूडेंट हैं, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा था, इतनी छोटी सी हैं। बेटा आप क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पे, क्या पढ़ाई हो रही है? बहुत अच्छी पढ़ाई हो रही है और हम लोग बहुत चीज़ें सीख रहे हैं। क्या सीखा है तुमने, कौन सा सब्जेक्ट तुम्हारा फेवरेट सब्जेक्ट है? मैथ। मैथ, वाह। अच्छा, मैथमेटिक्स की शौकीन है, दिलदादा निकली हैं, हालांकि ये वो सब्जेक्ट है जिससे बहुत सारे लोग जो हैं वो भाग रहे होते हैं। अच्छा, बड़े होके क्या बनोगे? पायलट। पायलट बनोगी, वाह। तो फिर जो पढ़ रही हो ना, दिल लगा के पढ़ो, बच्चे भी जाहिर है टैलेंटेड हैं, पढ़ने का शौक रखते हैं, इससे यहाँ पर मौजूद हैं। ओवरऑल आप लियारी के अवाम के लिए क्या पैगाम दें? लियारी के अवाम के लिए मेरा ये पैगाम है कि आप लोगों ने इस 5 साल में गोला बारूद और लॉ एंड ऑर्डर का, अमन अमान का मसला देखा, और आप लोग के घर लुट गए, आप लोग के घर बर्बाद हुए, आप लोग के बच्चे मारे गए, आपके नौजवान मारे गए, और इंशाल्लाह जो हुकूमत की कोशिशें अपनी जगह, लेकिन मैं क्रेडिट फिर से दूंगा डीजी रेंजर्स को और आर्मी चीफ राहिल शरीफ साहब को और कोर कमांडर कराची, जिसने इतनी मेहनत करके यहाँ लियारी को पूरा अमन बनाया। आज मैं उस इलाके में खड़ा हूँ जहाँ पर कोई बच्चा अगर सर बार करके खड़ा होता था तो कोई शायद खुदा ना खास्ता उसको गोली भी लग जाती। और आप देख रहे हैं चारों तरफ लोग, यहाँ औरतें लेडीज सारी खड़ी हैं, यहाँ लोगों का रश अगर आप देख लें बाहर नीचे खड़े हुए हैं, तो ये इनकी मोहब्बत है मेरे लिए, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। लियारी के अवाम के
اور خصوصاً آپ کا کہ آپ اسلام آباد سے چل کر لہری آئی ہیں اور آپ پہلی واحد ہوسٹ ہیں جو اس ایک سال ڈیڑھ سال کے بعد لہری میں اس حالت میں آئی ہیں اور آپ نے خود دیکھا کہ لہری اب پرامن علاقہ ہو گیا اور آنے والا دن انشاءاللہ 2018 جو ہے وہ لہری کا سال ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ اور لیاری کے عوام کے حوصلے کو جو ہے نا وہ سلام ہے بہت بہت شکریہ لیاری کے لوگ جو ہیں جس طرح میں نے پہلے بتایا تھا کہ وہ علاقہ ہے کراچی کا ون آف دا اولڈیسٹ ٹاؤنز میں اس کا شمار ہوتا ہے اور ہمیشہ سے لیاری کے لوگوں کی جو خواہشات رہی ہیں جو توقعات رہی ہیں اپنے حکمرانوں سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کافی حد تک پوری ہوئی ہیں لیکن ابھی اگر ہم بات کریں اس دور حکومت کی بات کریں پچھلے 2013 میں جو انتخابات ہوئے تھے اس کے بعد لے کر شکایت سب سے پہلی تو یہ آئی کہ عوامی نمائندے جو ہیں وہ یہاں آتے نہیں ہیں ملتے نہیں ہیں یہاں کے حالات و واقعات سے واقف نہیں ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جو صحت اور تعلیم کو لے کر لوگوں کی شکایت ہے وہ بھی ہم نے آپ تک پہنچائی ہے اس ادارے کو دکھانے کا مقصد اس لیے تھا کیونکہ یہ وہ علاقہ ہے یہ وہ روڈ ہے جو کہ سب سے خطرناک ترین علاقہ تصور ہوتا تھا لیاری کا اور یہاں پر اب تعلیم کو بحال کرنے کے لیے تعلیمی مراکز کو بحال کرنے کے لیے ایک ایفرٹ جو ہے وہ لیاری کے اپنے لوگوں کی جانب سے ہوئی ہے اپنی مدد آپ کے تحت ہوئی ہے کیونکہ حکومت نے یہاں پر اسکولس کے حوالے سے کچھ نہیں کیا ہے تو یہاں کے جو نوجوان ہیں علاقے کے انہوں نے مل کر بچوں کے لیے یہ اسکول جو ہے یہ قیام اس کا عمل میں لایا گیا ہے اور نبیل گبول صاحب بھی یہاں کہہ رہے ہیں کہ 2018 سے دوبارہ الیکشن لڑیں گے وہ بھی کافی پر امید نظر آ رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ لیاری واپس آ کر مزید لیاری کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ کام کیا جائے گا اب یہیں پر میرے خیال سے ہم پروگرام کلوز بھی کرتے ہیں کیونکہ نبیل گبول صاحب نے بھی ڈیفینیٹلی جانا ہے اور ان بچوں کا بھی اب چھٹی کا وقت ہو رہا ہے لیکن حکمرانوں کے لیے جو میسج ہے حکمرانوں کے لیے جو پیغام دیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ جہاں سے آپ کو ووٹ ملتا ہے جہاں سے ووٹ پڑتا ہے مڑ کے ان لوگوں کو ان اپنی رعایا کو ان لوگوں کو جن سے آپ دروازہ کھٹکھٹا کر ووٹ مانگنے کی تو استدعا کرتے ہیں بعد میں وہ کس حال میں ہیں وہ بھی ذرا دیکھنا گوارا کر لیا کیجئے اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے لیاری سے خدا حافظ